क्या आपके घर में भी पालक का यूज़ बहुत कम होता है? पालक खाने से सब आनाकानी करते हैं, तो एक बार मेरे तरीके से ये रेसिपी ज़रूर बनाना। सबसे पहले पालक को हल्का-सा बॉयल दिलाना है, इसके बाद हमें इसे बढ़िया से पीस लेना है। इसमें थोड़ा-सा लहसुन, हरी मिर्च, जीरा डाल करके, साथ में आटा और हींग, नमक ऐड करके इसे हम बढ़िया से गूँध लेंगे। 10 मिनट छोड़ देंगे रेस्ट करने के बाद। अब सूखे आटे में हम इस तरीके से पूड़ियाँ बनाएँगे और इस तरीके से गोल कट कर लेंगे कटोरी की हेल्प से। आप बेल करके भी इसे बना सकते हैं, लेकिन मैंने कटोरी से इसलिए कट किया है, एक जैसी इवन जो है पूड़ियाँ बन करके तैयार होती है। तो पालक जो नहीं भी खाते, इस तरीके से उन्हें पालक की ये मसालेदार पूरी बना करके खिलाइए, सभी बहुत ही दीवाने हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी हेल्दी रेसिपी, ज़रूर जा करके यूट्यूब पे फुल देख।